हेलो दोस्तों, लूना गर्ल में आप सभी लोग का स्वागत है। आज मेरा कंप्यूटर सेंटर का बच्चे लोग का मैं टाइपिंग टेस्ट ले रही हूँ। तो बताएगा हम लोग का वही बताएगी कि किस टाइप से मैं आज टेस्ट लेने चाहती हूँ। अच्छा হয় এতিয়াতো ক'বিতো মই কেনেকৈ কৰিব কৈছে টাইপিং টেষ্ট লগা মেথডটো। First, we need to open the Word, and second, we need to check the page layout, and that is A4 size. And third, we need to check the size. That is always it should be 16, and the word should be 160. And we need to justify it. If the spelling is wrong, then the marks will go to the negative. And the timing, which student will make it fast, that he or she will be in the first position. Okay, good. बच्चे लोग भी टाइपिंग का प्रैक्टिस कर रही है। ये सभी बच्चों का ही टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा आज। क्या नाम लगी नाम तो कभी होए। अभी ये हम लोग का स्टूडेंट कर रहा है, टाइपिंग टेस्ट ले रही हूँ उनका भी। तो टाइपिंग टेस्ट में क्या करेंगे, पहले वर्ड ओपन के माइक्रोसॉफ्ट वर्ड न्यू स्टूडेंट है। अभी कुछ दिन हुआ ही इनका एडमिशन। इनका क्या कर रहे हैं, साइंस ले रहे हो ना, मैं नहीं बताऊंगी। आपका टाइपिंग टेस्ट हो रहा है, इसके बाद अभी आप टाइपिंग मार सकते हो। स्टार्ट हो गया, लेकिन आपका टाइमिंग ठीक है। आपका 1:11 से शुरू हुआ था। आप टाइपिंग मारो आप। এতিয়াতো লিখি যোৱা। আমাৰ লংচুধৰে এতিয়া টাইপিং ষ্টাৰ্ট কৰি আছে। লংচুধৰ চেহেৰা একবাৰ দেখাই দিয়া, এইফালে ইয়াত দেখাই দিয়া। ঠিক আছে। अभी करण का टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो रहा है। करण एक बार चेहरा दिखा दो। हाँ चलो आप शुरू करो, ठीक है। इधर हम लोग का कोमली का भी टाइपिंग टेस्ट का स्टार्ट हो गया है, वो टाइपिंग कर रही है। कमली एक बार चेहरा दिखा दो आपका। ठीक है, आप जल्दी जल्दी मारो, ठीक है। आज हम लोग का स्टूडेंट लोग का टाइपिंग टेस्ट हो रहा है, तो कौन जीतता है देखते हैं। इसमें प्राइस मनी भी रख दिया है मैंने। अभी हम लोग का अंजलि टाइपिंग करना शुरू कर रही है। अभी अंजलि का टाइपिंग टेस्ट। चलो अंजलि एक बार चेहरा दिखाई दे बेटा। हाँ, ये अंजलि है। अब अंजलि का चलो लिखा।